यूपी के फतेहपुर जिले के बिंदकी विधानसभा के जोनिहा कस्बे में केंद्रीय मंत्री साध्वी निरंजन ज्योति के पक्ष में जनसभा के दौरान सीएम योगी ने विरोधियों पर जमकर हमला बोला है। सीएम योगी ने इस बार 400 पार के नारे को दोहराते हुए केंद्र में तीसरी बार एनडीए की अगुवाई में मोदी सरकार बनने की बात कही है। वहीं सीएम केजरीवाल की जमकर चुप्पी लेते हुए कहा कि संगत का असर बुरा होता है, जेल की साइड इफेक्ट मुझ पर थोपने का काम कर रहे हैं केजरीवाल। वहीं उन्होंने कहा कि आपकी खांसी से दिल्ली की जनता भी खांसी दिखाई दे रही है। वहीं समाजवादी पार्टी को उनके कार्यकाल की याद दिलाते हुए कहा कि सपा की विशेषता युवाओं के हाथ में तमंचा। वहीं सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव की जनसभाओं में भीड़ न जुटाने की बात कहते हुए कहा कि जनता ने उनको बोल दिया है कि आपसे हमें कानून व्यवस्था का खतरा है, आप घर पर ही रहें। इसके साथ ही तमाम मुद्दों को इंडिया गठबंधन को घेरते हुए जमकर निशाना साधा है। कम से कम समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष की और आम आदमी पार्टी के अध्यक्ष की। आम आदमी पार्टी के अध्यक्ष अरविंद केजरीवाल जी इस समय अभी जेल से छूटे हैं, तो जेल का साइड इफेक्ट उनको हो रहा है। साइड इफेक्ट इस रूप में उनको ये लगता है सत्ता ही उनके लिए सब कुछ हो गई है। उनको ये लगता है कि सत्ता अब उनकी गई तब गई, अब अपनी सत्ता के साथ मुझे जोड़ते हैं। अरे भाई अरविंद जी, मैं तो एक योगी हूं। मेरे लिए नेशन फर्स्ट है। देश के लिए, सनातन हिंदू धर्म के लिए एक बार नहीं 100 बार, एक जन्म नहीं 100 जन्म में हम सत्ता को ठुकरा सकते हैं, लेकिन देश और सनातन धर्म के लिए अपना सर्वस्व न्यौछावर करेंगे। हम लोगों का जो कुछ भी है वह तो जनता जनार्दन के लिए है। हमारा कोई अगला आगे पीछे नहीं है। जो कुछ है जनता जनार्दन के लिए है। जैसे पहले थे वैसे ही आगे भी रहने वाले हैं। मुख्यमंत्री हैं, अपने नेता के मिशन को जमीनी धरातल पर उतार करके गांव, गरीब, किसान, नौजवान, महिलाएं और बिना भेदभाव के योजनाओं को जनता जनार्दन के लिए समर्पित करने का काम भी कर रहे हैं और साथ साथ बेटी और व्यापारी की सुरक्षा की पुख्ता व्यवस्था भी कर रहे हैं।